Fact number 1. अत्यधिक गर्मी पड़ने पर और समय कुत्ते की सूंघने की क्षमता 40% तक कम हो जाती है। Fact number 2. जिराफ एक ऐसा जानवर है जो अपने पैरों से शेर जैसे जानवर की खोपड़ी या रीढ़ की हड्डी एक ही किक में तोड़ सकता है। Fact number 3. जहर थूकने वाला सांप जहर को पिचकारी की तरह करीब 5 फुट तक सटीक निशाने पर थूक सकता है और अपने शिकारी को अंधा कर सकता है। Fact number 4. साइगर एंटेलोप नाम के इस जानवर की नाक आग की तरह काम करती है। अगर मौसम गर्म हो तो यह अपनी नाक की मदद से हवा को ठंडा करके शरीर के अंदर भेजता है और अगर मौसम ठंडा हो तो यह हवा को गर्म करके शरीर में भेजता है। Fact number 5. गोरिल्ले पानी से इतना डरते हैं कि वे उसे पीते तक नहीं, उनकी पानी की सारी जरूरत फल और पौधे खाने से पूरी हो जाती है।